देख रहे हैं ये जो पंखा है, अभी इसका दिखाऊंगा कारनामा क्या ये कर रहा है। तो देखिए इसे चालू कर दिए हैं, जो कि आप लोगों को सुनाई दे रहा होगा। इसे चलाने पर ये जो आवाज़ कर रहा है किस चीज़ का आवाज़ है, अब इसे खोल कर उतारेंगे और देखेंगे कि ये किस चीज़ का आवाज़ है। ये देखिए गंदगी इतना लगा हुआ है, ये सारी चीज़ साफ़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पंखा को खोल लिया है। तो खोलने के बाद मुझे जो इसमें परेशानी लगी, जो इसका स्प्रिंग है वो जो उसमें रस्ट लग गया है, तो आप इसे मिल जाए तो एक्सचेंज कर दीजिए, वरना इसे पेट्रोल या डीजल से क्लीन कर देने पर भी हो जाएगा। और क्लीन करने के बाद जितने भी दो बेरिंग होते हैं उन दोनों बेरिंग में लुब्रिकेंट खूब अच्छी तरह से करना है। और लुब्रिकेंट करने के बाद मैंने वापस कस दिया, आप सब देख सकते हैं। अब इसे ऊपर लगा के देखेंगे कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो अभी मैं स्पीड में कर दे रहा हूँ वीडियो को, तो आप ध्यान से सुन सकते हैं। आवाज़ नहीं आ रहा है, एकदम स्मूथ चल रहा है। तो चलिए इस वीडियो कहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद।